तो हेलो दोस्तों, आज है साल के पहले महीने का आखिरी दिन 31 तारीख। यहाँ हमारे शहर में हो रही है बारिश और लाइट गई हुई है। ये देखिए कैसे मीटर के आगे बैठे हुए। आपके यहाँ कैसा मौसम हो रहा है ज़रा कमेंट करो और एक लाइक जरूर कर देना। और ये देखो कैसे बैठे हैं ये मीटर के आगे। आपके यहाँ ये मीटर है ये भी बताना एक बार ज़रूर बताना। लाइक करना ना भूलना।